Hi, this is Dr. Raghupathi Jadhav, chiropractor from Southern Spine. अपने पास गोविंद सर है। इससे पहले सर ने सर्वाइकल इशू के वजह से आया था यहाँ पे। अभी सर का सेशन फिनिश हुआ है। अभी सर को कैसा है सर बताएंगे। आपका इंट्रोडक्शन बता दो सर। नमस्ते जी, मेरा नाम गोविंद है। मैं हिमायत नगर में रहता हूँ। जब मैं सर के पास आया था, मुझे ये सर्वाइकल प्रॉब्लम था। उसके बाद में नेक में बहुत पेन था और हाथ भी पूरा बहुत खींचता था। सर के पास आने के बाद में सर ने फिर सजेशन किया, ऐसा ऐसा करना चाहिए आपको, हम ठीक करेंगे। हम बोले ऐसे एक्सरसाइज करना पड़ेगा। फिर इससे पहले भी मैं दूसरी जगह पे 2 जगह गया था, लेकिन वो कम करते थे वो लोग, फिर मुझे कम नहीं होता था, कम हो जाता था। फिर बाद में फिर पेन होता था मुझे। फिर वहाँ से फिर सर का मैंने व्हाट्सएप में, सर का फेसबुक में मैंने देखा है, सर का बहुत सारी वीडियोस देखा। तो मुझे मन से मुझे लगा कि सर से एक बार मिलना चाहिए। उसीलिए जाके सर से मैंने मिला। मिलने के बाद में सर को फिर रिपोर्ट में बताया। फिर सर ने मुझे बोला कि हम ठीक कर देंगे सर, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन हम आपको अच्छा कर देंगे। हम बोले साहब, हम एक्सरसाइज वगैरह बताएंगे, आप प्रॉपर वे में करेंगे तो 100% हम कम करेंगे बोल के बोले सर। तो वही हिसाब से 5-6 सेशन तक उतना ज़्यादा पेन कम नहीं हुआ था। फिर बाद में धीरे धीरे 10 सेशन आने तक ऑलमोस्ट कम हो गए मेरे को। फिर 5 सेशन में भी मैं सर बहुत रिलैक्स हो गया मेरे को। अभी सच बोले तो पेन मुझे जीरो ही है, अभी पेन कुछ भी नहीं है। पेन कुछ भी नहीं है, जीरो। जब आए थे तकलीफ बहुत तकलीफ था और चक्कर आ रहा था, बहुत पेन था मेरे को। मैं बैठने पे भी बहुत मुश्किल था मेरे को, गाड़ी भी चलाने नहीं आ रहा था। तो सर आप जैसा बोले थे, मुझे यहाँ पे एक्सरसाइज करते थे, फिजियो कायरो सारा कुछ आपने किया, उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। और ये जो मैं घर में भी उसी दिन करने के बाद नाइट में भी आप एक्सरसाइज करना बोलते थे, वैसा मैंने एक्सरसाइज किया सर। यहाँ होता है जो एडजस्टमेंट तो करके भिजा देंगे, मगर उसको मेंटेन भी करना मेन थिंग है। एग्जैक्टली सर। जो एक्सरसाइज कायरोप्रैक्टिक करे, सेशन से कम हो गया, आप थोड़ा रिलीफ हो गया, स्पाइनल एडजस्टमेंट कर दिए, ये पूरा फिर से बढ़ने का चांसेस बाद में भी रहता है। इसके लिए जो उसका एक्सरसाइज होता है, उसका प्रोटोकॉल होता है, एक्सरसाइज करना है, स्पाइन को ठीक रखना, मेन थिंग जो चीज होती है स्पाइन। जी सर। तो बेसिक बॉडी में सबसे अलावा स्पाइन इज मेजर पार्ट होती है। उस जो फोन देखना, टीवी देखना, हर कुछ जो हर जने देखते हैं, जो उसको कैसा मेंटेन करना है, कौन सा पोजीशन में देखना है, वो मेन थिंग है, वो इम्पोर्टेंट है। स्पाइनल मसल को स्ट्रेंथन रखना भी बहुत जरूरी है। जो एक्सरसाइज को प्रोटोकॉल होता है, आप घर में जो ये एक्सरसाइज कंटिन्यू करने के लिए बोलता है, फिर रिपीट नहीं होने के लिए, हमारे अच्छे के लिए। आपके हाथ में 50% है, 50% हमारे हाथ में है सर। वो मैंने किया, उसीलिए मेरे को, मैं सच बोलता हूँ, मेरे को ऑलमोस्ट 100% तक मुझे क्योर है। अभी पेन बोलते तो चीज नहीं है मेरे पास। ये आज 15 सेशन है, आने के लिए बस आया सर से मिलने के लिए। अभी भी एक्सरसाइज किया सर ने, अभी भी हमको कायरो किया, एकदम बेस्ट है। और मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ, जो भी अगर आना चाहते हैं, जिनको प्रॉब्लम है, नेक पेन है या बैक पेन है एंड शोल्डर पेन है, सर के पास आ सकते हैं। रीजनेबल रेट है और इनका बिहेव भी बहुत अच्छा है, काइंडली है अपने साथ, अच्छा सा बात करते हैं, बहुत अच्छा स्मूथली अपना दर्द कम कर देते हैं सर। और इनका स्टाफ भी बेस्ट है। और सर का ट्रीटमेंट तो इसको बोलने का बात ही नहीं है। मेरे को 8-10 ट्रीटमेंट में मेरे को 0% पे आ गया, मैं बेस्ट है मेरे लिए। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप कोई आना चाहते हैं तो सर के पास आइए। और मुझे भी मेरे 1-2 फ्रेंड ने पूछा है और उनको भी मैं रिकमेंड करने वाला हूँ सर को। 100% में आएगा सर। और मैं जो अपन स्टार्ट किए थे जी सर, उसी दिन सेम प्रोसीजर था जी सर। जो अपना पैर थोड़ा अलग हुआ था जी सर, और बैक पेन भी थोड़ा था जी सर, थोड़ा तो था। जब आप आए थे नेक सीवीआरटी के वजह से, जी अगर थोड़ा बैक की भी तकलीफ था उस दिन, सर, वो भी किए थे। 1-2 सेशन दिया बैक जी सर, को, ज्यादा नहीं दिए। जी सर। जस्ट रिलैक्स हो जाना। थोड़ा पीछे हो सर, बस बस। ब्रीथ ब्रीथ आउट, रिलैक्स, ब्रीथ ब्रीथ आउट, रिलैक्स, ब्रीथ ब्रीथ आउट, रिलैक्स, ब्रीथ
Breathe out. Relax. Breathe. Breathe out. Breathe. Breathe out. Breathe. Breathe out. Relax. Side leg jaw sir. हाथ पकड़ लो. बस relax. थोड़ा उधर देखो. सबके तरफ देखो. Right. Relax. Breathe. Breathe out. Relax. Good. Right. Just relax. Breathe. Breathe out. Relax.